उंगलियां चटकाना से जॉइंट लॉस हो जाता है, सच या झूठ? जब आप जॉइंट्स क्रैक करते हो, वो साउंड गैस बबल्स के पॉप होने से आती है, हड्डियों से नहीं आ रही है। साइंस कहता है क्रैकिंग जॉइंट से आर्थराइटिस नहीं होता। एक डॉक्टर ने 60 साल तक एक हाथ क्रैक किया, कोई फर्क नहीं, पर अगर दर्द या सूजन हो रही हो तो वो अलग इशू हो सकता है, डॉक्टर से चेक करवाओ। तो अब से उंगलियां चटकाने से मत डरो, सेफ है। बस और शेयर करो ऐसे और फैक्ट्स के लिए।